Tech Writers. हेलो गाइस एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत मज़े में होंगे। आप देखना शुरू कर चुके हैं चैनल एस्थेटिक राइडर। आज काफ़ी टाइम से एक चीज़ पेंडिंग थी, वो पेंडिंग थी टायर, जो थोड़ा घिस चुका था। तो मैंने सोचा कि चलो टायर मिल भी नहीं रहा था, तो टायर किसी ने यात्रा भाई ने रिकमेंड किया अपोलो एक्टिव ग्रिप R6। वो मैंने यहाँ हर्ष फरीदाबाद इस पे बड़कल रोड पे फरीदाबाद में ही एक हर्ष टायर करके एक नई दुकान खुली है, उनके पास मुझे अपोलो एक्टिव ग्रिप R6 मिला और आज ही मैंने उसको डलवाने का प्लान भी कर लिया। और ये है अपनी शॉप हर्ष टायर्स एंड व्हील्स, ये फरीदाबाद बड़खल रोड पे है। ठीक है, सुबह दोस्तों टाइम आ गया है, अपनी लॉटरी का टायर चेंज होता है। टायर ये करीबन 10,000 किलोमीटर चल चुका है और जो टायर मैं ख़रीद रहा हूँ वो है अपोलो एक्टिव ग्रिप R6। काफ़ी सुना था मैंने इस टायर के बारे में, लोगों साहब देख लीजिए इसको, अच्छे हैं। बाकी इसको अभी स्पीड चलेंगे, रोड टेस्ट करेंगे तो पता चलेगा कैसा है। देखने में ठीक ही लग रहा है। चलिए भाई साहब लग गए हैं अपना टायर चेंज करने। मैं एक बार ये भी देख लूँ कि अपनी ट्यूब का हिसाब कैसा है। अपनी ट्यूब में बड़ी बात है कि एक भी पंचर नहीं है, थैंक गॉड, ऐसा नहीं है। तो टायर लग जाएगा और हम लोग हो जाएंगे रेडी स्पीड टूर के लिए, क्योंकि काफ़ी गंजा हो गया था। अगर आपने देखा होगा तो इससे ग्रोवर्स काफ़ी मतलब घिस गए थे, तो टाइम नहीं मिल पा रहा था और टायर भी नहीं मिल रहा था, तो मिल गया है, इसको चेंज करवा देते हैं। चलिए गाइस, अच्छी बात यह है कि ट्यूब बिल्कुल एकदम फ्रेश है, कुछ उसमें कुछ एक दाग नहीं, कुछ एक भी पंचर नहीं। तो ये ट्यूब रखेंगे हम स्पेयर अपने साथ, कभी यात्रा में काम आएगी, तो इसको अपना स्पेयर रख लेंगे। और नया टायर अपनी यात्रा के लिए तैयार हो रहा है। पुराने टायर को करते हैं बाय बाय, बहुत साथ निभाया इसने, थैंक यू वेरी मच। और चलते हैं, अपनी बाइक हो गई रेडी, चल के उसको देखते हैं कैसी है। तो गाइस, बड़ी मेहनत के बाद आखिर टायर लग गया और लग तो ठीक रहा है। चलो, अपनी बाइक हो गई रेडी, अब चलते हैं आगे की तरफ। सो गाइस, टायर चेंज हो गया अल्टीमेटली अपोलो R6। नेक्स्ट ब्लॉग के लिए आपसे फिर से मुलाकात होगी, स्पीति का टूर बन रहा है। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू वेरी मच। देखते रहिए, दिखाते रहिए चैनल एस्थेटिक राइडर। स्टे ट्यून्ड, थैंक यू वेरी मच, लव यू ऑल।